Welcome to News Laundry. We have with us Parliamentary Affairs Minister of Jharkhand Government, veteran BJP leader and often known as second in command of the state government, Mr. Sarayu Rai. Welcome, Mr. Rai. Yeah, thanks and welcome to you too. एक सवाल जो सबसे पहले आता है कि जब से झारखंड बना था अपने इतिहास में 14 साल के इतिहास में लगातार झारखंड में एक अनस्टेबल गवर्नमेंट का कल्चर रहा है. फॉर द फर्स्ट टाइम बीजेपी की सरकार आती है, एक नॉन ट्राइबल चीफ मिनिस्टर आते हैं रघुबर दास, जो कि कंफर्टेबली अपना आधा समय, हाफ मार्क जो है वो पूरा कर चुके हैं. व्हाट डू यू थिंक इज द रीजन बिहाइंड इट? व्हाट मेड इट पॉसिबल फॉर मिस्टर रघुबर दास गवर्नमेंट? Rajiv Das government has full majority, and in last assembly elections, the people of Jharkhand gave a clear verdict to BJP, and that's why BJP is ruling the state this time with full majority. And now one cannot say that it is a coalition government or it's not stable. So the jinx of the last 15 years has now been removed. Now upon it is responsibility of this government to work hard and fulfill its promises. But when the promises comes, the way Jharkhand government is working right now, there's a huge focus on investments as well, right? And at the same point of time, there's huge opposition from the opposition parties as well as the native population in Jharkhand. So, I have a document from the Ministry of Industries, Jharkhand government, and since February 2016, there have been almost 15 MOUs that has been signed by Jharkhand government. And out of these, there are at least 5 MOUs which require land. Do you think that this heavy industrialization or the attempts to industrialize the state will be welcomed by the tribal population? See, this state is a industrialized state. Industries came here when we are not independent. And after that too, a few heavy industries came here. A number of medium-sized industries are here. And this state has half a dozen industrial states. So it is not worth saying that now this state will be industrialized. पर इस तरह से MOUs का दौर तो शायद पहली बार शुरू हुआ है ना? नहीं, इसके industry? पहले की सरकारों ने तो मोर देन 100 MOUs किया है. जी, एग्जीक्यूट कितना हुआ? एक्सक्यूज मुश्किल से कोई हुआ. मुश्किल से कोई हुआ, लेकिन इस बार एग्जीक्यूशन को लेके भी काफी तैयार लग रही है सरकार ने कुछ अटेम्प्ट किया है कि हमारे इन्वेस्टमेंट्स आए. जी, और हमारी जब जो पॉलिसीज हैं उसके हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट भी चाहती है इन्वेस्टमेंट आए, मेक इन इंडिया हो. तो कहने की मेक इन इंडिया होगा तो किसी स्टेट में ही होगा. जी, इसलिए मुझे लगता है केवल झारखंड ही स्टेट नहीं, इस देश के सारे स्टेट कोशिश कर रहे हैं कि हमारे इन्वेस्टमेंट आए. तो इसके लिए इस गवर्नमेंट ने अपने रूल्स को सिंप्लीफाई किया है. ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में अच्छा पोजिशन इसने रखा है, तो अट्रैक्ट होना चाहिए इंडस्ट्रीज़ को हियर, हम लोग ये उम्मीद करते हैं. तो ये इन्वेस्टमेंट से मतलब लोग सीधा निकाल लेते हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन करने की जरूरत है. ये ओवर इंडस्ट्रियलाइजेशन भी ठीक नहीं, हम तो चाहते हैं कि हमारे यहाँ एग्रीकल्चर के फील्ड में भी इन्वेस्टमेंट आए. डज दिस डेवलपमेंट अटेम्प्ट्स ऑफ डेवलपमेंट हैव टू कम ऑन द एट द कॉस्ट ऑफ वायलेंस इन द स्टेट? आई डोंट थिंक देयर इज एनी अपोजिशन टू द डेवलपमेंट प्रोसेस. सिंपल ऑब्जेक्शन इज ऑन वन पॉइंट. गवर्नमेंट हैज मेड सम अमेंडमेंट्स इन टू टेनेंसी एक्ट्स, Nagpur Tenancy Act and Santhal Parganas Tenancy Act. And government say we have simplified a few rules therein. Mm-hmm. So it is not that government has changed it, but there is opposition of this. Mm-hmm. And apart from this CNT and SPT also, there is enough land from beyond these schemes, these acts. Mm-hmm. So I don't think if someone want to come here and do investment here, then land is any problem. Mm. Because land will be required in huge quantity in heavy industries. So we may fix our priorities in such a way. Mm-hmm. That in intermediary industries and small industries, in the field of industries and in other fields also, investment may come. So there is no question of saying
since there is violence, and violence is limited to the amendments in CMT and Tenancy Acts. Right, but I would like to recall the instances from the police action in December. From the police action in Devghar district, Devipur, in 2015, to the killings in Ramgarh district, Hazaribagh's Badkagaon, Khunti. There have been instances where 7 people have been killed and several have been heavily injured. So, whom do you hold responsible for these killings? See, for this killing, spread of rumors and lies and suppression of facts is the main reason. The government is open-minded, and all these violences and killings have different perspectives. The Ramgarh killing has nothing to do with the land. It is related with the coerciveness of a handful of persons with very, very small industry. That is a power project, and that's all. किसी का हाईवा वहाँ चलता है, उसने रोक दिया, उन्होंने इकट्ठा किया. देर इज़ वन सीरियस थिंग इज दैट ऑफ बड़कागांव इन हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट, दैट रिलेट्स टू द लैंड परचेज टैक्टिक्स ऑफ द NTPC. दैट इज़ वन थिंग. देन गवर्नमेंट इज डूइंग एवरीथिंग टू फुलफिल द डिमांड्स ऑफ द लोकल पीपल. एक राज्य के अंदर अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए, चाहे वो देवीपुर में मेगा पावर प्लांट लगाने की जब बात होती है, या अडानी का प्रोजेक्ट जब गोड्डा में आता है, रामगढ़ है, हजारीबाग है, खूंटी है, पुलिस एक्शन बहुत रिस्पॉन्सिबल नहीं रहा है. जिस तरह से लोग मरे हैं, वाई देर हैव बीन नो सीरियस और कॉन्क्रीट एक्शंस अगेंस्ट द पुलिस? जब लोग मरते हैं, अगर आम घटना में अगर लोग मारे जाते हैं तो केस चलता है, कार्रवाई होती है, लोग जेल जाते हैं, लेकिन ये जो 7 लोग मरे हैं, अभी तक कोई कॉन्क्रीट एक्शन देखने को नहीं मिला सरकार के द्वारा. जी, सरकार ने जो वहाँ के ग्राउंड पर पुलिस ऑफिसर्स हैं उन पर कोई कार्रवाई जरूर किया है, मगर पुलिस ऑफिसर्स भी जब ड्यूटी करते हैं, सरकार के ऑर्डर को ओबे करते हैं, तब ओबे करने में अगर उनके द्वारा कोई हाई हैंडेडनेस होता है तो ज़रूर उनके खिलाफ़ कार्रवाई होती है और होनी चाहिए. मगर अपनी ड्यूटी कर रहे हैं और कोई फोर्सिबली आकर उन पर अटैक कर दे रहा है. जी, किसी MLA को पुलिस अरेस्ट करके ले जा रही है और बीच में रास्ता रोक के पुलिस पर लोग अटैक कर देते हैं, तो इसमें पुलिस तो रिस्पॉन्सिबल नहीं है. इसमें तो रिस्पॉन्सिबल वे लोग हैं जिन्होंने अटैक किया. कायदे से किसी को भी हम कस्टडी में लेते हैं तो इसलिए लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, उसके हिसाब से जाना चाहिए. तो इन मामलों में जो कार्रवाई हुई है दूसरी तरफ से, वही अनुचित कार्रवाई हुई है. इसलिए ऐसे मामलों में ही कोई पुलिस पर एक्शन लेगा तब तो पुलिस एक्शन को आप गलत नहीं मानते हैं? नहीं, जहाँ पर मैं जिसकी चर्चा कर रहा जी हूं, उसकी मैं जी. अब खूंटी में पुलिस एक्शन हुआ, खूंटी में पुलिस को ही लोगों ने बंधक बना दिया, अफसरों को रस्सी में बांधी हुई तस्वीरें आईं. तो जब स्थिति लिमिट के बियॉन्ड चली जाएगी तो पुलिस प्रशासन क्या करेगा? या तो बुलेट इस्तेमाल करना पड़ेगा. तो क्या करेगा वो? सत्याग्रह तो नहीं कर सकता है बैठ कर वहाँ. लाठी चार्ज, टियर गैस, रबर, लोगों ने किया है इन चीज़ों को, और इसके बाद भी इस गवर्नमेंट ने इंक्वायरी बिठाया है. जी, इंक्वायरी बिठाया है तो जो रिपोर्ट्स आएंगे उसके हिसाब से कार्रवाई होगी. बीइंग अ सीनियर मिनिस्टर इन द स्टेट, एक और सवाल है कि क्या आपकी सरकार डेमोक्रेटिक डायलॉग में भरोसा रखती है, और जो असेंबली के अंदर जो डिस्कशन होता है, जो डायलॉग होता है सभी पार्टियों के बीच में, does your government upholds all these assembly practices? I'm the parliamentary affairs minister, right, and I do believe that dialogue is the solution of every problem in our democratic functioning or parliamentary functioning, and we try utmost to adopt the process of dialogue. Whenever a log jam is created within assembly, we have tried, meetings have been convened in the chamber of the speakers, a few things were decided, but when the persons come assembly again, they again go on the same line. एक बहुत सीरियस चार्ज है बीजेपी गवर्नमेंट के ऊपर जो झारखंड में जिस तरह से फंक्शनिंग हो रही है, CNT और SPT को लेके ही खास करके, कि पहले बैकडोर एंट्री से ऑर्डिनेंस लाया गया
और उस ऑर्डिनेंस को फ्लोर पे भी नहीं रखा गया. इट वॉज सेंट टू द गवर्नर एंड देन फॉरवर्डेड टू द प्रेसिडेंट एंड देन फाइनली व्हेन द बिल वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन द हाउस अलिजिडली इट वॉज बुलडोज्ड एंड इट वॉज पास विद इन मिनट्स. ऑर्डिनेंस वॉज सेंट बाई द गवर्नमेंट एंड इट वॉज सेंट थ्रू प्रॉपर प्रोसेस. And ordinance is also a constitutional means. One can't say it is a by to enter. But it is not appreciated, right? The practice of bringing ordinance. When assembly is not in session and government thinks that there is some urgency which it want to address, then it sends ordinances. But when assembly was convened, the government recalled this ordinance, and a bill was introduced. So I don't think there is any illegitimate action in this. And there is also nothing unconstitutional. So the government जो रकस हुआ उस दिन असेंबली के अंदर सीएनटी पास करते वक्त, क्या वो अवॉइड नहीं किया जा सकता था? क्या डिस्कशन नहीं किया जा सकता था बिल के अंदर? इतनी जल्दी थी, क्या जल्दी थी कि 3 मिनट के अंदर उस बिल को पास करना था? लास्ट 6 months जब आप कह रहे हैं कि ऑर्डिनेंस गया था जी, तो अपोजिशन एंड ईच एंड एवरी वन हु वांट्स, उन्होंने तो डिस्कशन किया. अखबारों में आर्टिकल लिखे गए, अखबारों में विचार आए, अपोजिशन के भी आए, रूलिंग पार्टी के भी आए. तो उसके हिसाब से गवर्नमेंट ने ऑर्डिनेंस में कुछ अमेंडमेंट भी किया. जो ऑर्डिनेंस भेजा गया था राष्ट्रपति के लिए, कई मुद्दों पर उसको डायल्यूट किया गया जी. और अमेंडेड बिल जब रखा गया विधानसभा में, तो विधानसभा में डिस्कशन होना चाहिए था, पर हु प्रिवेंटेड डिस्कशन. तीन मिनट के अंदर जल्दबाजी में बिल को पास करना, शायद डिस्कशन तो वहीं नहीं हो पाया ना. डिस्कशन का माहौल रखा जाएगा तो गवर्नमेंट करेगी क्या ऐसी स्थिति में? तो जो सेक्शन 49 अमेंड किया है अपने सीएनटी के अंदर, पहले जिसमें एग्रीकल्चरल लैंड को नॉन एग्रीकल्चरल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था, अभी सरकार कह रही है कि वो इस्तेमाल कर सकती है, इंडस्ट्री के पर्पस के लिए भी कर सकती है और तमाम अलग अलग इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है. किया सकता जी है. एक तो गवर्नमेंट चाहती है कि कोई मीनिंगफुल पर्पस है इसके लिए हम उस लैंड का इस्तेमाल कर सकते हैं जो सोसाइटी के, स्टेट के डेवलपमेंट के लिए जरूरी है जी. केवल इंडस्ट्री इसमें नहीं है, इसलिए इंडस्ट्री केवल इंडस्ट्री तक इसको लिमिट कर दे रहे हैं, वैसा नहीं है. स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, रोड्स हैं, इसके लिए गवर्नमेंट किसी के ज़मीन को ले सकती है जी. सेकंड है कि जो ट्राइबल है वो अपने लैंड को खुद डेवलप कर सकता है, ऐसा नहीं है कोई थर्ड पार्टी जाएगी और कहेगी कि हमने इसको ले लिया. और गवर्नमेंट ने भी सुनिश्चित किया है कि जो ज़मीन जा रही है गवर्नमेंट उस पर उसका हक रहेगा, ओनरशिप उसी की रहेगी. तो वो अपने ही लैंड को किसी दूसरे पर्पस के लिए डेवलप करे तो वही आदमी डेवलप कर रहा है जी. कि दोनों में मुझे नहीं लगता है कोई ऐसी चीज़ है जिससे बड़ी नुकसान हो जाएगा. एक अमेंडमेंट में एक लाइन कहती है कि द गवर्नमेंट में एड बाय वे ऑफ नोटिफिकेशन इन द ऑफिशियल गजेट ऑन द बेसिस ऑफ रिकमेंडेशन ऑफ ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल इन द स्टेट और फॉर एनी अदर पर्पस विच द स्टेट गवर्नमेंट मे बाय नोटिफिकेशन डिक्लेयर टू बी सब्सिडियरी देयर टू for excess of land used or required for any such project. Right. Okay. So this is so open-ended that कल आप किसी भी notification को किसी government project, government will do everything according to its wisdom. Right. Earlier also the state had power to take any land for the purpose of industry and mining. So industry and mining provisions were already there. नाउ जो अदर पर्पसेस हैं वो अदर पर्पसेस के लिए इसने लिया है कि हम रोड बनाना चाहते हैं तो इसके लिए भी हम ले सकते हैं, हम स्कूल बनाना चाहते हैं, हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं या पंचायत भवन बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हम ले सकते हैं. तो जो बात आ रही है बड़े लोगों को देने का, इंडस्ट्रीज को, माइनर्स को, तो ये तो प्रोविजन पहले से था, ये कोई नया ऐड नहीं किया. लेकिन जब बड़े प्रोजेक्ट्स आते हैं, झारखंड एक ट्राइबल स्टेट है, यहाँ का एक अलग तरह का कल्चरल हेरिटेज है, और जब भी इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट्स आते हैं तो उससे बहुत बड़ा डिस्प्लेसमेंट होता है. और इतिहास गवा रहा है इस स्टेट में कि जो रिहैबिलिटेशन के जो प्लान्स रहे हैं वो बहुत अच्छे तरह से एग्जीक्यूट नहीं हो पाए. चाहे वो झरिया का बेस्ट एग्जांपल हमारे पास झरिया का है, एक का है, दामोदर वैली कॉर्पोरेशन का है, कई माइनिंग ऑपरेशंस का है. एक कोर्ट कल मुझे बड़का गांव में, अर्जुन राय जी हैं, 66 साल के व्यक्ति हैं, उनके पास करीबन
तीन से चार एकड़ ज़मीन है और पुश्तों से वहीं रह रहे हैं। उन्होंने मुझे कहा कि दुनिया में सबसे बड़ा दुख होता है विस्थापित होना। सही बात। पर सवाल ये है कि ना तो प्रदर्शन से ये रुकेगा, ना पब्लिक के कहने से रुकेगा, और लास्ट में हमें यहाँ से जाना पड़ेगा। ये कहते हुए अर्जुन राय जी रोना शुरू कर दिया उन्होंने। तो आपके पास क्या अश्योरेंस है कि इस तरह की जो आवाज़ें हैं, जो कंसर्न हैं, उसको आप अश्योर करेंगे कि उनका जो अधिकार है, चाहे वो भूमि का अधिकार हो, चाहे उनके कल्चरल हेरिटेज का जो अधिकार है, वो उनसे नहीं छीना जाएगा? देखिए, इसके बारे में तो सुप्रीम कोर्ट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कई डिसीजंस लिए हैं। यहाँ के लोगों के मन में एक अविश्वास का माहौल है, क्योंकि सिंस इंडिपेंडेंस एंड प्री इंडिपेंडेंस जो भी उनका लैंड लिया गया है उसका कंपनसेशन नहीं दिया गया, रिहैबिलिटेशन भी अच्छे तरीके से नहीं हुआ, इसलिए लोगों के मन में एक भरोसा नहीं पैदा होता है। मगर अब नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, इसके पहले की सरकार ने भी जी यूपीए की थी, उन्होंने जो लैंड पॉलिसी बनाई, अंत में नरेंद्र मोदी जी गवर्नमेंट ने भी कहा कि ठीक है चलो हम भी इसे स्वीकार करते हैं जी, हैवी प्रोटेस्ट के बाद, हाँ हैवी प्रोटेस्ट जो भी हो जी अंततः स्वीकार। क्रेडिट देता हूँ उनको ही कि उन्होंने लाया, फोर टाइम्स मुआवजा देना है, सब देना है, तो उसको तो हम लागू करेंगे, कोई भी सरकार लागू करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने डिस्प्लेसमेंट के बारे में जब यहाँ सुन रखा प्रोजेक्ट का चांडी डैम बना था, उसके मामले में कई डिसीजंस दिए। तो शुरू में लोगों ने देखा है कि हमने ज़मीन दे दिया, हमारा पैसा तो आ गया, मगर हम पैसे का मीनिंगफुल यूटिलाइजेशन नहीं कर सके, आज मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं पॉपर हूँ। तो ये एक स्थिति है, इसको ही एड्रेस करना चाहिए। और इसमें अगर किसी को शंका है कि आप किस रास्ते से करेंगे, आप क्या काम करेंगे तो एड्रेस होगा, इसका ही सजेशन लोगों से आना चाहिए। गवर्नमेंट के पास तो एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर वो सब काम को करती है, राइट। इसको बेटर हम कैसे कर सकते हैं, बात तो डायलॉग इस पर हो या डिस्कशन इस पर हो, ये बात है कि इसको तो करना ही चाहिए। मुझे तो लगता है कि आप किसी को डिस्प्लेस कर रहे हैं तो जहाँ भी जाएगा उसको कुछ लैंड भी देना चाहिए जी, किसी के 100% लैंड को लेकर आप लैंडलेस बना दें ये नहीं होना चाहिए, उसके बदले में लैंड फॉर लैंड भी होना चाहिए। डू यू थिंक और आर यू प्लानिंग टू ब्रिंग एनी कोहरेंट प्लान वेयर द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एज वेल एज द राइट्स ऑफ नेटिव पॉपुलेशन कैन को एग्जिस्ट? हमें बातचीत दिस कंट्राडिक्शन विल हैव टू बी एड्रेस्ड। अगर हम इसको नहीं करेंगे जी तो हमको फिर जो मॉडर्न टेक्निक है डेवलपमेंट का, बिग इंडस्ट्रीज का, लैंड एक्विजिशन का, ये करने से परहेज करना चाहिए। मेरे जैसा व्यक्ति पर्सनली मानता है कि हमको बड़ी इंडस्ट्री की तरफ नहीं जाना चाहिए जहाँ बहुत ह्यूज लैंड आता है। माइनिंग में तो आपके पास अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि वहाँ अंडरग्राउंड जमीन के नीचे कोई ऐसी चीज़ को निकालना है, उसमें भी अगर ये कोशिश किया जाए कि हम अंडरग्राउंड माइनिंग करें जी ताकि सरफेस पर कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो, उसको हम जिसकी ज़मीन ले रहे हैं उसके लिए हम एक परपेचुअल सोर्स ऑफ इनकम कैसे पैदा करते हैं, खेती करता है हर साल पैदावार होती है, तो इस तरह से हम इस प्रोजेक्ट में कैसे उसको हिस्सेदारी देते हैं, इन बातों पर विचार होना चाहिए ताकि उसको लाइफ लॉन्ग या उसकी जो पीढ़ियाँ हैं पीढ़ियों तक उसको ये लाभ मिले। लाभ तो ये चीज़ें मुझे लगता है करनी चाहिए और आइडियली लगता है अच्छा है, मगर इन प्रैक्टिस क्या परेशानी है कि गवर्नमेंट इसको नहीं कर पा रही हैं, और इसमें तो हम मानते हैं कि हमारे ब्रिलियंट माइंड्स लगे हुए हैं सब करने में, कोई टेक्नोलॉजी तो इसका सोल्यूशन नहीं कर सकती है। अगर इसको हम ह्यूमन इंटरफेस के तौर पे सोचेंगे, बात करेंगे, जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं वो ये सोल्यूशन कर सकते हैं, जो टेक्नोलॉजिस्ट हैं या जो हमारे मार्केट फोर्सेस हैं वो तो हमेशा मुनाफे की फ़ायदे की बात करते हैं, इसमें से हम कुछ भी करेंगे तो उनको ये लगे कि हमारा मुनाफा इतना कम हो गया। पर हमको लगता है कि हमको जीरो बेनिफिट पर चलना चाहिए, क्योंकि नेचुरल स्टेट्स को हमने बनाया नहीं है, ये हम इसके मालिक नहीं हैं, और ये हमारा इनकम भी नहीं है, हमारा कैपिटल है, तो हमको तो अपने कैपिटल को बढ़ाना चाहिए, उसका मीनिंगफुल यूटिलाइजेशन करना चाहिए। इससे मेरे जैसा अभी मानता है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके लेवल पर सेंसिटिविटी होनी चाहिए और मार्केट फोर्सेस से वो गाइड नहीं हो, अगर ऐसा होगा तो हमारे पूरे डेवलपमेंट के ही पैरामीटर चेंज हो जाएंगे। तो ग्लोबल पावर्स आज हमको जो गाइड कर रहे हैं और उनके इन्फ्लुएंस में कई चीज़ें हो रही हैं, जिसमें कि इन्वेस्टमेंट भी है, कई बार तो इन्वेस्टमेंट पर ही सवाल उठता है कि भाई इन्वेस्टमेंट क्यों हम चाहते हैं कि हम पैदा करें, हम इस तरह का प्रोडक्शन करें,
हमको हमारे लिए जो हमारी पब्लिक एमिनिटीज़ हैं, यूटिलिटीज़ हैं, रेल है, बसें हैं, इसको हम अच्छे तौर पे इनके लिए जरूरी है उतना प्रोडक्शन हम जरूर करें। मेरे एक राइट रेस जो हो गया है ना प्रोडक्शन के मामले में, और इतने हाउसेज आ रहे हैं कि हम भी करेंगे, हम भी करेंगे, तो एक समय आ गया इस पर सोचना चाहिए कि जितनी हमको ज़रूरत है हम उतना ही करें, उतना ही, उससे ज़्यादा हम नहीं करेंगे। और इस आधार पर हम सोचेंगे, बैक कैलकुलेशन करेंगे, तो हमारे टेक्नोलॉजिस्ट और इकोनॉमिस्ट इसके फेवर में नहीं रहेंगे। और उनके उनको तो जैसे कहा जाता है कि जो हमारी टेक्नोलॉजी है इसका ह्यूमन फेस नहीं रहेगा तो बहुत डेंजरस हो जाएगी। ये हम इनको माने कि हमारे सर्वेंट्स हैं, ये हमारे मास्टर नहीं हैं। आज टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिक व्यूज हमारे मास्टर होते जा रहे हैं, हमको गाइड करते हैं साहब कि आपको ऐसे डेवलपमेंट करना है, ऐसे इन्वेस्टमेंट लाना है, ऐसे इसका DPR बनाना है, ये करना है, हमको ज़रूरत है, हम तुमको डायरेक्ट करेंगे कि तुम हमारे लिए ये काम कर दो। तो हम उसके मास्टर होंगे तब तो हम उन पर तब काम हो पाएगा। और लोग आज वही हमारे मास्टर हो गए हैं, समझ गए ना जी। तो इसके लिए एक सेंसिटिव पॉलिसी मेकर्स का ग्रुप चाहिए। और इसी के लिए आप जो पहले कहा था अपने डायलॉग की बात, इसके लिए मेरा तो व्यू है कि हमको गवर्नमेंट को चलाने में भी अपोजिशन की सलाह लेनी चाहिए। और मैंने इसको असेंबली के फ्लोर पर भी कहा है, गवर्नमेंट को एक मैकेनिज्म डेवलप करनी चाहिए कि हम पीरियोडिकली लीडर अपोजिशन से भी हम बात करें कि भाई हमने ये किया है, इसका नतीजा यह है, हम ये करने जा रहे हैं। ये कल्चर अगर हम डेवलप कर पाते हैं तब तो बहुत अच्छा होगा। मुझे झारखंड में उम्मीद थी 1-1.5 साल पहले तक हम कर ले जाएंगे। 2-3 असेंबली सेशन चले, हमने बहुत अच्छे से बात करके बहुत बढ़िया से चला, यहाँ तक कि हमारे प्रपोजल्स को अपोजिशन ने भी सपोर्ट किया, हमारे डिपार्टमेंट के कट मोशन को विदड्रॉ किया अपोजिशन ने कि नहीं आप जो बातें करें उसे कन्विंस है। तो इसके लिए थोड़ा एक बड़े मन का आदमी होना पड़ेगा, समझे ना। पावर जो आ जाता है ना, वो पावर हमारे सिर पर चढ़ जाता है, तब हम समझते हैं कि मैं ही एक खुदा के बाद दूसरा आदमी हो गया हूँ जो जनता के लिए बड़ा अच्छा काम कर सकता हूँ। ये अपने दिमाग से हम हटाएं और मैक्सिमम कंसल्टेशन करें तभी बात बनेगी। इसलिए भगवान बुद्ध ने सजेस्ट किया था मिडिल पाथ। अगर हम मिडिल पाथ अपनाएं, सबसे कंसल्ट करें, कहीं हम एक्सट्रीमिज्म की ओर नहीं जाएं, तब ये पॉसिबल है। मगर ये होगा नहीं होगा कौन जानता जी। बट झारखंड एक ऐसा राज्य है जिसके लिए मस्ट है, मैं कहता हूँ। इतनी डाइवर्सिटीज हैं, हाँ, छोटा स्टेट है, हर जिले में डाइवर्सिटीज हैं एक दूसरे से, लैंग्वेज का है, आप जाइएगा ह्यूमन एक्टिविटीज पर, उन पर है, सब में है डिफरेंसेस, तो सबको मिला के चलने की कोशिश करें जी। इसलिए झारखंड जैसे स्टेट के लिए ज़रूरी है कि हम कंटिन्यूस डायलॉग करें, बात करें, और दूसरे की बातों को भी हम मानें, समझें। ऐसा नहीं कि यूनिलेटरल हो कि हम, आजकल परामर्श का क्या मतलब हो गया है कि आप, हमने आपसे सलाह किया, आपने सलाह दे दिया, बस काम खत्म हो गया, हम आपकी सलाह के अनुसार करेंगे कि नहीं करेंगे ये हमारे ऊपर। तो एक इस स्टेट को आगे बढ़ाने के लिए जो पोटेंशियल है यहाँ, उसके लिए हमको ये करना चाहिए, और अपनी तरह मैं कोशिश करूँगा, मगर हर की लिमिटेशंस होती हैं इसमें। वी होप दैट कंसल्टेशन का जो रास्ता आप बता रहे हैं उसी पे झारखंड सरकार आगे बढ़े। इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू मिस्टर राय, थैंक यू। If you like that, click here to support us and down here to subscribe to our YouTube channel, and do check out the other stuff we do, like News Laundry interviews, Why So Serious, animations, comics, panel discussions, podcasts, which are really big, and much, much more.